हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अभिषेक गुप्ता एंड वेलकम बैक टू माय चैनल टेक्निकल टेक। आज की इस वीडियो में मैं अनबॉक्सिंग करूंगा Xiaomi Redmi Note 4। सो गाइस, विदाउट वेस्टिंग टाइम, लेट्स स्टार्ट। दोस्तों, ये जो हैंडसेट है ये मैंने फ्लिपकार्ट से परचेज किया है और अगर आपको भी ये हैंडसेट चाहिए तो इसका जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन सेक्शन पे मेंशन कर दिया है। आप उस लिंक पे क्लिक करके इस हैंडसेट को इजीली परचेज कर सकते हैं। इन दी बैक आपको देखने को मिलता है 13 मेगापिक्सल रियर कैमरा विद 12 LED फ्लैश एंड सेम एज Redmi Note 3। यहाँ भी आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलता है। अगर हम फ्रॉम दी बैक देखें तो Redmi Note 3 एंड Redmi Note 4 में ओनली वन डिफरेंस देखने को मिलता है और वो है इसकी स्पीकर्स की पोजीशंस। Redmi Note 4 में आपको स्पीकर्स एट द बॉटम देखने को मिलता है। इस फोन के साथ आपको मिलता है एक यूजर मैनुअल, चार्जर, एक USB केबल एंड अ सिम इजेक्टर टूल। जैसे कि मैंने पहले भी मेंशन किया है कि इस फोन की लुक्स ऑलमोस्ट Redmi Note 3 से मिलती है। जैसे कि आप देख सकते हैं, वॉल्यूम रॉकर्स आर प्लेस्ड ऑन द राइट हैंड साइड सेम एज Redmi Note 3 और इन द लेफ्ट हैंड साइड आपको देखने को मिलता है द सिम स्लॉट। Redmi Note 4 में आपको हाइब्रिड सिम स्लॉट देखने को मिलता है, जहां या तो आप 2 सिम यूज कर सकते हैं या फिर एक सिम और एक SD कार्ड। अगर आप एक डुअल सिम यूजर हैं तो आपके लिए ये एक डिसएडवांटेज हो सकती है। तो फिर दोस्तों, ये था मेरा अनबॉक्सिंग ऑफ Redmi Note 4। बहुत जल्द मैं इस फोन की कैमरा रिव्यू, गेमिंग रिव्यू एंड कैमरा कंपैरिजन विद डिफरेंट फोन्स लाइक Laiko, K3 Note, Redmi Note 3 अपलोड करने वाला हूँ। सो गाइस, प्लीज सब्सक्राइब टू माय चैनल फॉर लेटेस्ट अपडेट। सी यू सून इन माय नेक्स्ट वीडियो। टिल देन टेक केयर एंड बाय बाय।